अस्सलामुअलैकुम। जी दोस्तों, टाइम है इस टाइम 4:30 बजे का। होटल 4 स्टार, बर्फबारी अपनी इसी तरह रूज के ऊपर ये दफ़ा नीचे जाती है। ये जी ये वही जगह है जहाँ से मैं गुजरा था और बर्फ़ इधर पहले 1 इंच बर्फ़ थी, अब इसकी कम से कम 6 इंच बर्फ़ हो गई। अल्लाह अकबर, या अल्लाह खैर, या अल्लाह खैर, या अल्लाह खैर, अल्लाह भी खैर करे। बाकी कहते थे जी तूफान आना है, तूफान आना है। ये तूफान ही है जो थमता नहीं और जनाब तेज़ होता जा रहा है कि जनाब ये देखिए, ओए होए, कमाल ही जमाल है। ये जितनी रहमत है उतनी रहमत न बन जाए। इतनी तेज़ हवा और स्नो जनाब ऐसे फटाफट आ रही। बाहर आके देखो, भाई लड़के अंदर बैठे हुए, बोला बाहर आओ कम। ओह हमारी तरफ घुमा हुआ है। फुल एंजॉय जी, फुल एंजॉय, माशाल्लाह ज़बरदस्त हो गया कावे के साथ। 5:15 बजे के अज़ानें हो रही हैं तो बाहर निकले थे। ये टोटल स्नो और जनाब हर तरफ वाइट चादर बिछ रही है। ये जनाब आपडा वाले घूम रहे हैं, लाइट इधर गई हुई है। अस्सलाम वालेकुम। ले जी, ये सुबह का नज़ारा है जनाब, मौसम भी प्यारा है।